जब तुझे भूख लगती है तो आ जाता है। क्या चाहिए अब? क्या? कुछ भी नहीं है हमारे पास, अब जाओ। क्या कह रहा? वो कह रहा नहीं है। मुंह देख बना रहा। अपना काट के खिला दूं। बोटी बस अब खाएगा? मुंह नहीं बना। बोटी खाएगा? हैं? चलो खिलाते हैं, कोई मसला नहीं है। खिला दें।